अस्सलाम वालेकुम डियर कस्टमर। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये जो सिलाई करने वाला मशीन है इसको आपने केबल के ज़रिए कैसे चलाना है। इस तरह की मशीनें तो आपने बहुत देखी होगी, लेकिन आपको इस तरह की केबल कोई नहीं देता जो हम देते, ठीक है। अगर आप हमसे मशीन ऑर्डर करना चाहते हैं ना, तो आपको ये केबल मशीन के साथ मिलेगा, और ये केबल हम वैसे भी बेचते हैं। अगर आपके पास इस तरह की मशीन ऑलरेडी है तो आप जो है इसके लिए केबल हमसे ख़रीद सकते हैं। तो अब इस केबल के ज़रिए ये मशीन मैं चला के आपको दिखाऊंगा। तो ये केबल और ये केबल दोनों सेम है, बस थोड़ा सा डिज़ाइन में फ़र्क है, ठीक है। आपको या तो ये मिलेगा या ये मिलेगा, काम दोनों एक जैसे करते हैं, ज़रा फ़र्क नहीं है, ठीक है। सिर्फ डिज़ाइन का थोड़ा सा फ़र्क है। इसकी यहाँ पर ये थोड़ा सा ब्लैक है और ये वाइट है, ठीक है। तो अभी ये मशीन में चला के आपको दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाता चलूँ कि भाई इसमें सिल नहीं है, ठीक है। अगर आप ये सोचते कि भाई इसमें सिल है, तो इसमें सिल नहीं है। एक खास से मैं वीडियो बना रहा हूँ, दूसरे खास से मैं आपको ये दिखाता हूँ, ठीक है। देखो इसमें सिल नहीं है, ठीक है, सिल नहीं है। और अभी मैं केबल इस तरह की आपको हर जगह पे मिलता है यार। इससे आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, यूवी वाला चार्जर, ठीक है। इसको आपने यहाँ पर लगाने, आप बोर्ड में भी लगा सकते हैं, इस तरह के एक्सटेंशन में भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये केबल मैं इसमें लगाता हूँ, ठीक है। ये मैं यहाँ पर मैंने इस तरह लगा दिया, और ये वाला पिन मैं यहाँ पर डालूँगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने डाल दिया। इसे थोड़ा सा आपने दबाना है, ये टक आवाज़ करेगा, तो इससे के बाद ये पेट हो जाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आपने ये वाला बटन दबाना है, ठीक है। ये बटन अगर आगे हो ना, ये तो ये बटन आपने पीछे करना है, फिर आपने ये दबाना है। जब आप ये दबाओगे ना तो मशीन स्टार्ट हो जाएगा। चलिए देखिए आप। तो इस तरह की आप इस बटन से ये मशीन चला सकते हैं। तो अभी इससे मैं निकालता हूँ, ठीक है। मैं दूसरा ये इन्फिनिक्स वाला चार्जर हमारे पास, ठीक है, इसको मैं यहाँ पर लगाता हूँ, और जनाब इसमें मैं ये लगाता हूँ, ठीक है। आप किसी भी मोबाइल चार्जर में लगा सकते हो मसलन, ठीक है। इस पर आप लगा दिया, आपने फिर ये बट वाला बटन प्रेस करना है, कि आप देखें इस तरह आप ये मशीन केबल के ज़रिए चला सकते हैं। तो अगर आप हमसे मशीन ऑर्डर करना चाहते हैं तो उसके साथ आपको ये केबल हम देंगे, ठीक है। अगर आपने सिर्फ केबल ख़रीदना है वो भी हम आपको बेच सकते हैं, मसला नहीं, ठीक है। तो आप केबल ऑर्डर करें, बेशक अगर आपके पास मशीन पहले से है तो आप केबल ऑर्डर करें, केबल आपको मिल जाएगी, ठीक है। दोबारा से मैं आपको बता दूं कि भाई इसमें सिल नहीं है, ठीक है। देखो इसमें सिल नहीं है, केबल से मैं चला के आपको दिखा दिया, ठीक है। सिल इसमें नहीं है, केबल के जरिए मैंने इसको चला के आपको दिखा दिया।